Best regards and heartfelt thanks to you, sir. Let me now take the opportunity to introduce chief guest of the program, Padmshree J.S. Rajput, former director, NCERT. Dr. J.S. Rajput is an educationist and writer too. After his stint as professor and then principal at Regional Institute of Education, Bhopal, he was appointed as joint advisor on education to the Ministry of HRD, when NCT was established, sir was made founder chairman. Now, I would request sir to begin the deliberations. बहुत पहले एक फिल्म आई थी, उसका नाम था थोड़ा सा रूमानी हो जाएं। किसी ने सुना है ना? पुरानी है, शायद याद नहीं होगा। तो मैं सोच रहा था थोड़ा हिंदी में बात हो जाए, चलेगा या नहीं? ऐसे लोग कितने हैं जो हिंदी नहीं जानते? Esteemed Samtenji, Dr. Vikram Singh, Professor Mukhopadhyay, Professor Jha, Professor Rathore, distinguished colleagues and friends. मैं नहीं समझता कि पिछले कई वर्षों में मैंने एक मीटिंग में, एक गैदरिंग में स्पिरिचुअलिटी और जीवन के बारे में इतने महत्वपूर्ण तथ्य सुने होंगे जितने मैंने आज सुने। मैं जिन लोगों ने ये नाम तय किए थे उनको बधाई देता हूं कि उन्होंने बहुत से एस्पेक्ट्स के लोगों को बुलाया जिन्होंने जीवन के सारे सार तत्व आपके सामने रख दिए। मेरा ख्याल ये पेपर आपको डिस्ट्रीब्यूट हुआ है? अच्छा, उसमें जाने के पहले मैं एक अलग से थोड़ा एक कोटेशन पढ़ता हूँ जो मुझे अच्छा लगता है और आपको भी अच्छा लगेगा। इट इज फ्रॉम स्वामी विवेकानंद। द साइंस ऑफ स्पिरिचुअलिटी इज टू लीड द मैन फ्रॉम रिचेडनेस टू ब्लेसेडनेस, फ्रॉम क्रिएचरलीनेस टू हेल्पलेसनेस थिंग्स, क्रिएचरलीनेस एंड हेल्पलेसनेस थिंग्स टू फ्रीडम एंड फियरलेसनेस। Freedom and fearless. And what does education do? Sa vidya ya vimuktaye. Right? Related to this, spirituality is not miracle mongering or magic or cheap mysticism. It is to be sought, it is not to be sought in caves and forests, but that is the birthright of one and all. And it should be cultivated in the fields of one's own life and work in the midst of ups and downs. All that has been presented to you is the essence of experiences gained by these eminent individuals in their life, in their endeavors, in their initiatives, in their innovations. The gist has come up. And why was India at some stage considered to be the number one nation in spirituality? Even now we say Vishwaguru, because spirituality was not confined to a select few. A select few devoted their time, energy, everything. Unhone tapasya ki, swadhyay kiya, adhyayan kiya, shodh kiya, sab kuch kiya. Magar hamari visheshta ye thi, ki jo kuch humne sikha adhyatmik sambandh mein, jeevan ke sambandh mein, jeevan ke baad ke jeevan ke sambandh mein, jeevan ke pehle ke bare mein, jeevan ki nirantarta ke bare mein, usko humne aakhri vyakti tak pahunchaya. Aur tabhi ek aisa desh bana jisne kaha hum har vividhta ko swikar karte hain, we do not tolerate diversity, we accept diversity. Do you see spirituality involved in this growing up of the conceptual level of Indian philosophy? We don't tolerate. Aapke samne bataya kya? Vivekananda ji ne bhi kaha, human soul is divine.
And all our efforts by the society, by the schools, by the institutions are to assist the individual in growing up and to ensure this divinity manifests and manifests properly. In 1996, UNESCO released a report. The title of the report is Learning the Treasure Within. You see the title, Learning, colon, the Treasure Within. Every learning, every knowledge, immeasurable knowledge, immeasurable skills, immeasurable insight is within every individual. And this becomes the theme of this report was prepared by an independent commission appointed by UNESCO. It is also called Delos Commission Report. And they were asked to find out what would be the shape of education in 21st century. And after the worldwide gathering, consultations, meetings, other things, they decided the best title is Learning is the Treasure Within. That indicates, that is an, I can say that, an acceptance of Indian philosophy of oneness, essential unity of all souls, and that leads to essential unity of all religions, and that leads to acceptance of diversity. And that is basically that one should be. Mention has been made of the mind. Milton, the great poet, wrote, mind in its right state of action and thinking could make heaven out of hell. It can also make hell out of heaven. And that is the point which has been made. I am just repeating it. If you remember, the logo of the UNESCO is a wonderful statement. It says, since wars begin in the minds of man, it is in the minds of man that defense of peace is to be constructed. The term is constructed in the minds of men. I think Sri Aurobindo wrote, mind must be consulted in the process of growing up. The meaning was in the process of teaching and learning. Unless that you understand the learner's mind, you will not be able to make an impact. Because I'm repeating that, you have been very explicitly informed and told that essentially management is self-management. Only those who can manage themselves can help others manage themselves. And there are many approaches to this. There are many interpretations of this philosophy. But essentially it all leads only to one conclusion. Talk to yourself, compete with yourself, and you see the process of growing up will be accelerated. Don't compare yourself with others. Compare with your yesterday with today. Has there been a positive change? That change makes a man. In the paper that has been distributed, apart from mentioning certain professional things, that what is management, what is the scope of management, I have referred to an incident which was my first brush with institutional management. Peter Drucker says the management means business management, but I think today it has been very clear to us that management is not only business management, but management has vast area of canvas that one can cite and inform you and so many others. You will also find that as you grow up, whether you are specializing in finance or in human resource development, you will find these areas are not specialized in isolation. No area of management can be an island of isolation. Alag se nahi hota. Jeevan ke har pehlu se judta hai, jahan par bhi aap jayenge. Isliye management ke bare mein ye kahin nahi kaha ja sakta ki wo kisi ek area ka hai. Aapko jo bhi gyan hai, usko aapko jodna hai. Dusron se link karna. Maine ek incident ka zikr kiya hai ki main jab bahut when I was very young, I was on the governing board of an institution. और ये मैं इसलिए बताता हूँ कि इसका जो एसेंस है वो आप भूलेंगे नहीं. अभी मैं जो इंसिडेंट बताऊँगा वो आप भूलने की कोशिश करोगे तो भी नहीं भूलोगे.
One professor of an institute wrote, मेरे कॉलेज में नकल हो रही है. मैं भोपाल में प्रिंसिपल था, किसी और कॉलेज के मैनेजमेंट में जाता था. मैनेजमेंट वॉज फ्यूरियस. कितनी हिम्मत ये लिख देना नकल हो रही, और नकल हो रही थी, सब जानते थे. जब मैनेजमेंट की मीटिंग हुई तो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, एंड यू नो स्मॉल डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर इज ऑल पावरफुल, वी शुड सैक हिम. आई वाज द लोन पर्सन हु सेड, हैव यू आस्क्ड हिम वेदर ही रियली रोट दिस लेटर और नॉट. आई नो दिस, आई नो एडमिनिस्ट्रेशन मिस्टर राजपूत. And I replied in all arrogance, आप मेरे बारे में जानेंगे तो लोग बताएंगे कि शॉर्ट टेम्पर्ड है, एरोगेंट है. ये 40 साल पहले की बात. I said, you are an expert in administration. You deal with criminals, smugglers, lawbreakers, like that, thieves वगैरह. I am an expert in educational administration. That was a very wrong, immodest statement on my part, but I made it. I don't know instinctive. I said, these are the people who give us ideas, academics. These are the people who think. These are the people who help human beings move ahead. These are the people who are remembered by the future generations, shall be remembered by future generations when everybody else will be forgotten. And therefore, a society which does not value its intellectuals certainly get retarded in the pace of advancement. I said, issue whom may notice, ask him, basic fundamental right available to anybody, whether he really wrote the letter and why did he? And that day onwards I started, yes, there is a difference. And that is the difference of approach. And in this particular paper which have been distributed to you, at some point I have mentioned about seven things. What is the process of growing up? Because if you are taking MBA degree or you are taking a graduation in any other subject, what is happening? You are growing up in managing yourself. And if you are getting well groomed in that area, you are dealing with, the whole thing will also reflect in your social relations and social activity. Some of these are, and they relate to all that has been said, control over senses, self-control, and the process is called total personality development, character building. I often make a reference to understand this particular point. In 1964-66, there was a National Commission on Education. Many of you might have heard, it is also called Kothari Commission. They gave a report, and based upon that, we had a National Policy on Education in 1968. Dr. D.S. Kothari was a physicist who later on became a very great scholar of spirituality, from physics to spirituality. Everybody respect Dr. D.S. Kothari, and there are many small booklets he wrote, Atom and Spirituality, Science and Spirituality, like that. We all respect him so. Now see, the 1966 report was titled Education for National Development. Okay? Education for? Aap sune to jara repeat kariye, Education for National Development. After about 25 years, somebody asked Dr. Kothari, sir, if you are appointed the chairman again, what changes will you make in that report? And let me tell you, this Kothari Commission is one of the best documents in education that has been prepared by any government appointed committee till this date. I read it many times, and every time it gives me something more and more. So Dr. Kothari said, yes, I have thought about it. Now see, a person of such grace, eminence, scholarship says, मैंने इसके बारे में सोचा है, मैंने बड़ी गलती की. ये बहुत महत्वपूर्ण सेंटेंस है. मैंने उस समय बड़ी गलती की. मैंने किताब रिपोर्ट बनाई, एजुकेशन फॉर नेशनल डेवलपमेंट. तो लोगों ने और पूछा समझने के लिए.
उन्होंने कहा कि जब 1950 के आसपास दुनिया के बहुत से देश आजाद हो रहे थे तो पश्चिम के देशों ने कुछ शब्द हमारे ऊपर थोपे और ये क्या थे, प्रोग्रेस, ग्रोथ, डेवलपमेंट. एवरी कंट्री वाज सेड दैट यू हैव टू ग्रो, यू हैव टू डेवलप, यू हैव टू डू दिस, यू हैव टू इंडस्ट्रियलाइज दिस दिस दिस. और हिंदी में उन्होंने कहा, आई हैड द प्रिविलेज ऑफ मीटिंग हिम मेनी टाइम्स एंड ही यूज्ड टू लाइक मी बिकॉज ही हैज अ स्टूडेंट ऑफ इलाहाबाद यूनिवर्सिटी फ्रॉम वेयर आई ऑल्सो टुक माय डॉक्टरेट इन फिजिक्स. सो यू नो दैट इज इंस्टीट्यूशनल रिलेशनशिप. ही सेड वो शब्द हमारे विकासशील देशों पर थोपे गए एज ए पार्ट ऑफ ए स्ट्रेटजी. और हिंदी में उन्होंने कहा, हम भी उसी प्रवाह में बह गए, वी ऑल्सो फ्लो विद द टाइड. हमने भारत की आत्मा को नहीं समझा उस समय. हम नए नए आजाद हुए थे, हमें भारत की आत्मा को समझना चाहिए था. हमारी विशेषता क्या है? हमारी विशेषता तो है सबसे पहले प्रोग्रेस डेवलपमेंट बाद की बात है, भौतिकता बाद की बात है, मेटेरियलिज्म इज अ सब्सिक्वेंट थिंग. फर्स्ट थिंग इज कैरेक्टर बिल्डिंग एंड दिस कैरेक्टर बिल्डिंग कैन बी डिफाइंड इन मेनी वेज बट इशंस रिमेन द सेम. सो ही सेड, अगर मुझे फिर से चेयरमैन बना दिया जाए तो मैं दूसरी रिपोर्ट बनाऊ, जो रिपोर्ट बनाऊंगा उसका टाइटल होगा एजुकेशन फॉर कैरेक्टर बिल्डिंग. नाउ सी द डिफरेंस, वाउ इट वॉज इंप्लीमेंटेड एंड इट हैज कवर्ड एवरी एरिया राइट फ्रॉम प्री प्राइमरी एजुकेशन टू टीचर एजुकेशन टू हायर एजुकेशन टू रिसर्च एंड एवरीथिंग. नाउ डू यू रियलाइज द मीनिंग ऑफ दिस डिफरेंस बिटवीन दिस एजुकेशन फॉर कैरेक्टर नेशनल डेवलपमेंट एंड एजुकेशन फॉर कैरेक्टर बिल्डिंग. डॉक्टर कोठारी फर्दर एक्सप्लेन इट एंड सेड, दुनिया में आज जितना जितनी हिंसा है, अब ये कब की बात है, ये 1989 के पहले की बात. उन्होंने कई अपने कन्वोकेशन लेक्चर्स में ये बात कही है, दुनिया में आज जितनी हिंसा है, जितना अविश्वास है, जितनी घृणा है, जितनी बिगॉटरी है, फंडामेंटलिज्म है, उतना पहले कभी नहीं था. था पहले, जितने लोग बरते. एक दिन आप पढ़ते हैं कि सुसाइड बॉम्बर की वजह 100 लोग मरे और अगले दिन कहते हैं कि आर्मी ने 100 मारे. रोज आप काउंट करते रहते कितना वायलेंस है दुनिया में. और उन्होंने कहा सबसे बड़े कंट्रास्ट की बात है कि दुनिया में आज जितना ज्ञान है, जितने कौशल हैं, जितनी समझ है, जितना प्रकृति और मनुष्य के बीच के संबंधों के जानने की क्षमता मनुष्य ने बढ़ाई है अपनी, जितना हमने कॉस्मोस ब्रह्मांड को समझा है, उतनी समझ हमारे पास कभी नहीं थी. आज हमारे पास विज्ञान ने, तकनीकी ने ऐसे साधन दिए हैं कि हम इतना उत्पादन कर सकते हैं कि दुनिया में कोई भूखा न रहे. आपने कई बार पढ़ा होगा कि अगर मिलिट्री एक्सपेंडिचर्स कम कर दिए जाए, आधे कर दिए जाए, तो कितने लोग भुखमरी से बाहर आ जाएंगे, अगर समाप्त हो जाए तो कितने लोग भुखमरी के बाहर आ जाएंगे. तो उन्होंने कहा सबसे बड़ी समस्या मनुष्य के सामने यही है कि हमने ये कंट्रास्ट क्यों पैदा हो रहा है. गांधी जी ने 1922 में एक चिट्ठी में लिखा, अगर आज भी हिंदुस्तान को आज़ादी मिल जाए तो हमारे लोगों को कोई खुशी नहीं मिलेगी, क्योंकि चार चीज़ें उनके ऊपर हावी हो जाएंगी. मुझे बड़ा चंभा होता था कि 1922 में वो कैसे सोच सके. ये चार चीज़ें हैं, डिफेक्ट्स ऑफ इलेक्शंस नंबर वन, इनजस्टिस नंबर टू, बर्डन ऑफ गवर्नेंस नंबर थ्री, एंड ट्रेचरी ऑफ द रिच. उस समय कॉरपोरेट शब्द वगैरह नहीं था, मल्टीनेशनल नहीं था. ये चार बताए कि इनकी वजह से हमारे लोगों को खुशी नहीं मिलेगी. मैं बार बार लोगों से, मुझे आश्चर्य हुआ जब मैंने पढ़ा और मैंने कई गांधीयन से पूछा 1990-80 के आसपास कि गांधी जी ने चुनाव के बारे में कैसे लिख दिया. उन्होंने कहा उन्होंने ब्रिटिश सिस्टम ऑफ इलेक्शंस का बहुत अध्ययन किया था और वे सारे डिफेक्ट जो हम आज देख रहे हैं वह वहाँ पर उस समय मौजूद थे. इसलिए वो जानते थे कि जब यहाँ पर ऐसा होगा तो यही होगा. चारों चीज़ें कितनी ज़बरदस्त. लेकिन उसी में एक लाइन और लिखी है उस लेटर में, देर इज ए रे ऑफ होप.
If education reaches everyone, people will be enlightened. जो मे समस्या है वो ये है, education is reaching people. From an literacy rate of 18% sometimes in 1947-48, we have crossed 75%. ठीक है? We now have 15 lakh schools, 80 lakh school teachers, 800 universities, 40,000 plus colleges, and so on. But जो scandals और corruption आज है, क्या पहले कभी था इतना? था क्या पहले? फिर शिक्षा ने कहाँ गई? शिक्षा में कौन सी कमी रह गई? लोगों की growing up में कहाँ कमी रह गई? हम कहाँ पर चूक गए कि जिस विश्व को शांति की तरफ जाना चाहिए वो दूसरी तरफ कैसे चला गया? बहुत सी चीजें कही जा सकती हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात है जो कही मैं कहना चाहूँगा, जो आपको मैं दिखाना चाहूँगा, मेरे यहाँ पर मैंने कई चीजें लिखी हैं। चक्रवर्ती राजगोपालाचारी ने 1968 में लिखा था, I shudder to think, 1967, when people like me and Vikram Singh were young people, I shudder to think what will happen to this country when the present generation takes over. They are bereft of religiosity and fear of God. They are under incorrect interpretation of secularism. Secularism ye nahi kehta कि आप रिलीजियोसिटी से दूर हो जाएं, आप ट्रेडिशन से दूर हो जाएं, आप अपने इतिहास से दूर हो जाएं, आप अपनी परंपराओं को भूल जाएं। हिस्ट्री एंड हेरिटेज आर द पार्ट ऑफ सिविलाइजेशन ऑफ एनी कंट्री एंड एनी पीपल, एनी रेस, जो भी कहिए। मैं कई बार सोचता हूं कि राजगोपालाचारी वाज वन ऑफ द मोस्ट ब्रिलियंट माइंड्स ऑफ द फ्रीडम स्ट्रगल, और उन्हें आगे का दिखाई देता था। देवर विजनरीज हुआ जाने, बात तो सही निकली, लेकिन कहीं न कहीं समबडी विल हैव टू टेक अप द कजल्स, और इस सिस्टम में ऐसे परिवर्तन करने पड़ेंगे जो फिर से हमें वहां ले आए कि हम अपनी चीजों को जाने, ऐसा क्या है जो हमें पहले आत्मविश्वास पैदा करे और बाद में जाए। इसके लिए एक एग्जाम्पल मैंने इसमें जिक्र की है, 1993 में मोहनदास करमचंद गांधी नाम के एडवोकेट पीटर मारिजबर्ग के स्टेशन पर गाड़ी में बैठे थे, फर्स्ट क्लास में, धक्के देके बाहर निकाल दिए गए। ये सबने सुना है कि नहीं सुना? जानते हैं ना, गांधी डिड नॉट गो टू वेटिंग रूम, वो प्लेटफॉर्म पे ही बैठे रहे, ठंड बहुत थी। और उस दिन क्या हुआ? बिकॉज गांधी है नोन इंडिया, इट्स कल्चर ही हैज लर्न, और कैसे सीखी थी उसका उदाहरण मैं आपको दूंगा। उन्होंने जो व्यक्तिगत अपमान था, इसको ध्यान से सुनिए, जो व्यक्तिगत अपमान था उसके क्षितिज को बढ़ा दिया। उन्होंने मेरे रंग की वजह से मेरा अपमान हुआ है, लेकिन मेरे अपमान पूरे कौम का अपमान होता है, दुनिया भर में काले लोगों का अपमान होता है। तो लड़ाई मुझे अपने लिए लड़नी चाहिए या मुझे सबके लिए लड़नी चाहिए? और वहां से वो महात्मा गांधी का जन्म होता है एक प्रकार से, कि मैं अपने से बढ़ा लेता हूं। माई सोशल कॉन्टेक्स्ट इंक्रीजेस, वेदर यू आर स्पेशलाइजिंग इन न्यूक्लियर फिजिक्स, वेदर यू आर स्पेशलाइजिंग इन एनी पर्टिकुलर एरिया, आई हैव यू एक्सटेंडेड योर होराइजन्स ऑफ सोशेबिलिटी? ये सवाल आपको पूछना चाहिए। उस कहानी को पढ़िए जो पीटर मारिजबर्ग में हुआ था, और उसमें उस स्पिरिचुअलिटी को देखने की बात करिए। अगर मैं एक आत्मा हूँ, मेरा अपमान हुआ है, और मेरे साथ रहने वाले, अब साउथ अफ्रीका में रहने लोगों का तो हमेशा अपमान होता रहा है, दैट इज लीडरशिप। जिस व्यक्ति में ऐसा आ जाता है जो अपने के पहले दूसरे को सोचता है, वो फर्क पड़ता है। अलाहाबाद यूनिवर्सिटी में मेरे एक प्रोफेसर थे, फिजिक्स पढ़ाते थे, और मैंने वहाँ एमएससी किया। और एक इंसिडेंट मैं बार बार बताता हूँ, इसलिए बताता हूँ कि इसको भूलने की कोशिश करो तो भी भूलना मुश्किल होगा अगर आप सुन लेंगे। मैं एमएससी का इम्तहान दे चुका था, हम तीन चार लोग बरामदे में खड़े थे,
एंड अलाहाबाद यूनिवर्सिटी एज ओल्ड बिल्डिंग है मैं और सेंट्रल कॉलेज की बड़े बड़े बना. तो प्रोफेसर आप काफ़ी दूर से आ रहे थे, हम तीन चार स्टूडेंट थे तो वो आ रहे हैं तो हम थोड़ा आराम जैसे खड़े होना चाहिए वैसे खड़े हो गए, खड़े तो पहले थे रिलैक्स थे लेकिन उनके आने पे थोड़ा उतनी दूर से उन्होंने देखा कि मैं एक नया ब्लू शर्ट पहने हूँ. आई वॉज पुटिंग एन ए न्यू शर्ट हाफ शर्ट, उसका दाम बहुत महंगा था 28 रुपए का था. वो आए धीरे से थोड़ा सा हल्के से रुके और कहा बहुत अच्छा है घर में सबके लिए बना है ना, और चले गए. जस्ट वेंट अवे. आई हैव ए फोटोजेनिक मेमोरी ऑफ दैट सेंटेंस और जिंदगी भर वो वाक्य मेरे सामने खड़ा हो जाता था जब भी कोई ऐसा मौका आता था जब मैं ये एक्सपेंडिचर करता था. दिस इज कैरेक्टर बिल्डिंग, दिस इज वैल्यू एजुकेशन. फ्रॉम हिम दिस सेंटेंस आई ट्रेवल टू हंड्रेड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ माई स्टूडेंट्स. और आज मैं आप सबको भी बता रहा हूं इस छोटे से वाक्य का इंप्लीमेशन क्या है. दिस इज द एक्सपेक्टेशन ऑफ ग्रोइंग अप और इसमें कोई कितना कर सकता है. ये एक एग्जाम्पल मैंने इसमें मात्सुशिता कंपनी का दिया हुआ है कि वहाँ पर 87,000 लोग हर सुबह प्रार्थना करते हैं, दे अंडरटेक सर्टन और अपने वैल्यूज़ को अपने ऑब्जेक्टिव्स को दोहराते हैं. सारे डिटेल्स इसमें दिए हैं. क्या होता है उससे, मेरे देश में अगर सारे बच्चे स्कूल में सुबह योगा करें प्रार्थना करें एक साथ किसी समय तो बड़ी समस्याएं पैदा हो जाती है. इनका समाधान कहां पर है, क्योंकि आप एमबीए हो जाएं, आप एमएस हो जाएं, आप कुछ भी हो जाएं, सबसे पहली आवश्यकता तो इस देश में देश की एकता की है ना, इंटेग्रिटी एंड यूनिटी ऑफ द कंट्री, वर्किंग टुगेदर, लर्निंग टू लिव टुगेदर. लाइफ लॉन्ग लर्निंग इज फाइन, लर्निंग हाउ टू लर्न इज फाइन, बट हाउ लर्निंग टू वर्क टुगेदर इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स जो ग्रोइंग अप प्रोसेस का हिस्सा होना चाहिए. मैंने इसमें इसका थोड़ा सा जिक्र किया है. मैं एक सवाल टाइम का कोई होता नहीं, मैं जब जापान गया तो बचपन में 1960 के आसपास मार्केट में जो सबसे खराब चीज होती थी उसके लिए मेरे इलाके में कहते थे जापानी माल है बेकार, जापानी माल है बेकार है. ये आप लोग पूछ सकते हैं किसी भी पुराने व्यक्ति से, अरे किसी काम का नहीं जापानी माल. आज क्या हाल है, दुनिया में जो सबसे अच्छा माल है वो कहां से आता है, ये ट्रांजिशन कैसे हुआ, ये बहुत बड़ा सवाल है. इसका जवाब आप ढूंढिए, अपने ढंग से ढूंढिए. मैं बहुत लोगों से पूछता था, मैं तीन चार बार गया वहाँ, मैंने हिरोशिमा देखा. उस दिन मुझे लगा मुझे पूछना चाहिए, इतना अपमानित देश, जर्मनी और जापान से ज़्यादा अपमानित देश कोई नहीं था दूसरे विश्व युद्ध के बाद. तो मुझे एक साहब जो यहाँ भी काम कर गए थे बड़े नामी प्रोफेसर थे, उनका प्रोफेसर राजपूत आई अंडरस्टैंड व्हाट यू आर आस्किंग, वी डू टू थिंग्स and everything that transformation comes only through education. Any big transformation will come only through education, the quality of education, the people who are imparting education. That is why we say teachers are the agents of social change. And there is another sentence which one must remember, no people can rise above the level of their teachers. Duniya mein kisi bhi desh ke logon ka istar unke adhyapakon ke istar se uncha नहीं हो सकता. उन्होंने कहा हम दो चीजें करते हैं, पहली हम हर बच्चे को स्कूल पूरा करने के पहले हिरोशिमा लाते हैं, बड़ी चीज है ना, छोटा देश है कर लेते हैं, वहां हॉस्टल्स हैं सब है, उनको दिखाते हैं कि वी वर रिड्यूस्ड टू सच ह्यूमिलिएशन, वी वर रिड्यूस्ड टू डस्ट, वी वर डिस्ट्रॉयड ह्यूमिलिएटेड एंड इंसल्टेड. वहां से चलकर
हम यहाँ तक आए हैं, लेकिन हम यहाँ बने रहेंगे ये कोई गारंटी नहीं है। अगर जो हमने किया है तुमने उसमें कोताही की, हमने क्या किया है, हमने जो भी काम किया है ये मानकर किया है आई एम रिकॉन्स्ट्रक्टिंग जापान, मैं जापान का पुनर्निर्माण कर रहा हूँ, चाहे मैं ईंट लगा रहा हूँ, चाहे मैं पढ़ा रहा हूँ, चाहे मैं कुर्सियाँ बना रहा हूँ या मैं सोफे बना रहा हूँ। हम हर बच्चे के मन में भर देते हैं तुम्हारा सारा जीवन अब केवल जापान के पुनर्निर्माण के लिए है। और दूसरा, नेचुरली जब आपका ऐसा है तो हार्ड वर्क वर्क कल्चर बनेगी। तो दूसरा पॉइंट यह है कि अगर किसी व्यक्ति को कक्षा में 10 बजे जाना है और 100 बच्चे उसका 50 बच्चे उसकी प्रतीक्षा कर रहे हैं और वो 20 मिनट देर से जाता है तो उसे कोई प्रिंसिपल मेमो इश्यू नहीं करता। हम उसके साइके को बदलते हैं प्रारंभ से कि उसे खुद इतनी ग्लानी होती है कि वो महसूस करता है कि मैंने जापान की प्रगति से 100 बच्चों ने 20 मिनट अपने अपने खराब किए, यानी कुल कितने मिनट हुए, 100 × 20 या 50 × 20 गए। हाँ, मैंने जापान की प्रगति से इतने मिनट चोरी कर लिए, उन्होंने जापानी में जो भी शब्दों का स्टोलन 500 मिनट्स फ्रॉम द प्रोग्रेस ऑफ जापान, वो जो गिल्ट अंदर पैदा होता है वो ये वर्क कल्चर करता है कि अध्यापक जहाँ 10 बजे जाना होता है या दफ्तर का बाबू जहाँ 7 बजे जाना होता है उसके 5 मिनट पहले पहुँच जाता है, बिल्कुल तैयार हो गए, उसके पहले अपना कॉफ़ी पी ले, कोड निकाल दे वगैरह वगैरह। दैट इज द टाइप ऑफ वर्क कल्चर। ये दो चीज़ें उन्होंने कहा मेरे विचार से इस देश को पुनर्निर्माण में सबसे आगे हैं। और इस इन दोनों में आप देखिए सबसे बड़ी बात क्या है, व्यक्ति का निर्माण हो रहा है। जो देश के लिए काम करेगा वो वही करेगा जो अपने लिए अपने को पीछे रखेगा, जो समय का इतना सम्मान करेगा वो वही करेगा जिसका अपने प्रोफेशन में रुचि होगी, जो अपने काम को पसंद करता होगा, अन्यथा नहीं करेगा। देयर इज ऑल्सो इन दिस पेपर ए डिस्कशन ऑन एन एकेडमिक लीडर एंड ए ब्यूरोक्रेटिक लीडर। इसमें कुछ मेरा है, कुछ मैंने लिया हुआ है, रेफरेंस दिया है मैंने, लेकिन मुझे कहना चाहिए था ए ब्यूरोक्रेटिक लीडर एंड ए प्रोफेशनल लीडर। कुछ चीज़ें हैं जो आप देख सकते हैं, क्योंकि मेरा समय काफ़ी हो गया है। मैंने बाद में यह भी कहा है कुछ बड़े इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं जो आपको हमेशा पूछने चाहिए, हु एम आई, मैं हूँ कौन, मैं आया क्यों, मुझे करना क्या है, मेरा लक्ष्य क्या है। इस तरह के प्रश्न आए हैं आपके सामने, उभरे हैं। और मैं जब जापान का उदाहरण देता हूँ तो उसमें भी ये बात आती है कि मुझे अपने से बात करनी चाहिए, स्वयं तय करना चाहिए मैं कहाँ हूँ, मेरा रिलेशनशिप कहाँ पर है, मैं डू आई बिलोंग टू द ऑर्गेनाइजेशन जहाँ मैं काम करता हूँ। कॉर्पोरेट कल्चर में कहते हैं कोई 1.25 साल में ज़्यादातर लोग बदल देते हैं, 2 साल में बदल देते हैं। पहले के समय में पीपल यूज टू हैव अ सेंस ऑफ प्राइड विद एसोसिएशन विद इंस्टीट्यूशन। इस परिवर्तन का अध्ययन कहीं ना कहीं आप लोगों को रिसर्च करके करना चाहिए कि क्या इसका इम्पैक्ट पड़ता है व्यक्ति की ग्रोइंग अप में, जहाँ पर सेंस ऑफ प्राइड इन बीइंग अटैच्ड टू द इंस्टीट्यूशन एंड सेंस ऑफ प्राइड सेंस ऑफ नो अटैचमेंट टू द इंस्टीट्यूशन, क्या मेरे ऊपर असर नहीं। अगर मैं किसी संस्था में 30 साल करता हूँ देन द इंस्टीट्यूशन इन्फ्लुएंसेज माई होल साइके। जहाँ पर विक्रम सिंह साहब के ऊपर पहले जो भी इन्होंने सीखा हो पुलिस वालों का असर पड़ा होगा और उससे इनकी ग्रोइंग अप में बहुत बड़ा फर्क पड़ा होगा। एक तरीका था कि ये भी प्रवाह में बह जाते, जैसे प्रोफेसर कोठारी ने कहा हम भी प्रवाह में बह गए। यंग आइडियलिस्टिक यंग पीपल कम दे ज्वाइन सर्टेन एरियाज और उन्हें वहाँ पर बैलेंस करना पड़ता है कि मैं अपनी इंडिविजुअलिटी को आगे लाऊं या मैं इजी लाइफ करूं। और ज़्यादातर लोग इजी लाइफ पे जाते हैं। कब लोग ऐसे होते हैं जो इतने स्ट्रांग होते हैं जिसको बदल लें। इसके बाद इसको मैं छोड़ देता हूँ। मैंने थोड़ा सा इस पे लिखा हुआ है कि इफ़ यू नो योर सेल्फ यू वुड नो बेटर द पीपल अराउंड योर सेल्फ, इफ़ यू नो योर सेल्फ यू नो हाउ टू फिक्स योर प्रायोरिटीज डिस्पैशनेटली एंड प्रोफेशनली। ये बात बार बार कही गई है
Major management is courage and comprehension. Courage alone is not sufficient unless until you realize and comprehend. That requires an analytical mind, an absorbing mind, an industrious mind, a dexterous approach to the whole situation. Management is taking responsibility. Ohi main chhod deta hoon. Let me come to the end. Paper to aap padhenge nahi, thoda bahut do char log bhi padh lenge to mujhe acha rahega. मैंने ये जॉर्ज बर्नर्ड शॉ का एक कोटेशन पढ़ा था. उसने लिखा है कि दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं. एक जो होते हैं कि जो जैसा चल रहा है उसके साथ चल जाते हैं, उन्हें हम नॉर्मल कहते हैं. है क्या कहते हैं? नॉर्मल नॉर्मल होते हैं. दूसरे वो होते हैं जिनके लिए कहा जाता है कि इनका मेंटल हॉस्पिटल में इलाज कराना चाहिए, जिसका जिक्र हमारे विक्रम सिंह साहब ने किया. ये वो लोग हैं जो लकीर पे नहीं चलते, और समाज इनको कह देता है एबनॉर्मल है, ये फिट नहीं होते सिस्टम, बहुत लोगों को हटना पड़ता है. तो जॉर्ज बर्नर्ड शॉ ने लिखा कि दुनिया में जो लोग लकीर पे चलते हैं उन्होंने कोई बड़ा योगदान कभी नहीं किया है. जो भी मनुष्य के इतिहास में सभ्यता में विकास हुआ हो, किन लोगों के द्वारा हुआ है? हु वर रेबल्स, जिन्होंने व्यवस्था से विरोध किया. तो मजाक में उसने लिखा, देयरफॉर सिविलाइजेशन शुड बी ग्रेटफुल टू पीपल हु आर एबनॉर्मल. एग्जैक्ट कोटेशन मैंने कहीं है, देखिएगा, इट्स वेरी इंटरेस्टिंग. तो इसलिए हम कहते हैं, इन द प्रोसेस ऑफ ग्रोइंग अप एन इंस्टीट्यूशन लाइक दिस, क्या आप ये देख रहे हैं कि जो थोड़ा सा लीक से चलकर जा रहा है उसको भी सपोर्ट की जरूरत है, बजाय कि उसको स्टंप कर दिया जाए. मैं बीएड कॉलेज का प्रिंसिपल था. बीएड कॉलेज ने रीजनल इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन भोपाल का था, जहाँ बीएड एमएड पीएचडी वगैरह होता था. एक दिन एक क्लास में गया तो एक टेनिस की बॉल, एक लड़का जो पढ़ाने आया था, सीख रहा था पढ़ना, उसने टेनिस की बॉल ली और डाली. तो क्या होगा अगर मैं टेनिस की बॉल यहाँ से डालूँ? तो क्या होगा? ऊपर आएगी. तो उसने पहले यहाँ से डाली, फिर यहाँ से डाली, और किसी बच्चे से पूछा, जैसा हम सिखाते थे कि पूछो, तो कहा ये गेंद ऊपर क्यों आती? तो एक बच्चे ने कहा, सर आपने कहा था कि हर पदार्थ दूसरे को अपनी तरफ खींचता है, तो पहले पृथ्वी खींचती है फिर छत खींच लेती है. तो टीचर को जवाब नहीं मालूम था. मैंने उसे शाम को बुलाया और मैंने ये भी पता किया कि वो लड़का कैसा है. वॉज ए ब्रिलियंट बॉय, वेरी मिस्चीवियस, एंड आई फॉलोड अप. ही लेटर ऑन क्वालिफाइड इन आईपीएस, बहुत अच्छा था. लेकिन अगर उसके प्रश्न का उत्तर नहीं है तो कौन है? मेरे पिताजी ने मुझे कहानी सुनाई थी बहुत पहले, जब मैं बहुत छोटा था. उन्होंने कहा, और इसमें इसका एसेंस आप निकालिएगा जरूर. उन्होंने कहा कि कौए की बाने कहा है, द मदर क्रो बच्चे को सिखा रही थी कि देखो अगर कोई आदमी तुम्हें दिखे और वो झुके तो समझ लेना कि वो पत्थर उठा रहा है और तुम्हारे ऊपर अटैक करेगा. ठीक है ना? समझ आई बात? सब द मदर क्रो टोल्ड टू द चाइल्ड. अगर तो उस कौए ने कहा, उस बच्चे ने कहा, अगर वो घर से ही पत्थर लेकर आए तो माँ ने कहा तुम्हारी शिक्षा पूरी हो गई, अब तुम कभी कमजोर नहीं होगे. आज मैं सोचता हूं उसका उद्देश्य था, जो प्रश्न पूछ सकता है वो आगे बढ़ता है. ठीक है कि नहीं? और हमारी परंपरा है प्रश्न, प्रतिप्रश्न और परिप्रश्न. गीता का बहुत सुंदर हमारे इन्होंने सिंह साहब ने कहा, बहुत अच्छा वर्णन किया उन्होंने. गीता क्या है? टीचर एंड टॉट, प्रश्न प्रतिप्रश्न परिप्रश्न. जिस कक्षा में यह नहीं होता वो कक्षा किसी का व्यक्तित्व विकास नहीं कर सकती. जिसके अंदर प्रश्न पूछने की क्षमता नहीं है वो जीवन के प्रश्नों का उत्तर नहीं दे सकता है. इसको हमेशा याद रखिए जैसे भी हो.
मैंने एनसीईआरटी में दो बातें कही थी. पहली थी सब धर्मों के मूल तत्व बच्चों को बताने चाहिए. दे शुड नो द कम्युनिटीज एंड लर्न टू रिस्पेक्ट डिफरेंसेज व्हेरेवर दीज एग्जिस्ट. और कहा था पांच मूल्य हैं जीवन के जो हर अध्यापक को सिखाने चाहिए. ट्रुथ, पीस, नॉन वायलेंस, राइटियस कंडक्ट एंड लव. ठीक है, ट्रुथ, पीस, नॉन वायलेंस, राइटियस कंडक्ट एंड लव. लोगों ने कहा है तो भगवाकरण है, सफरनाइजेशन वाला हो, तो सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट दिया है 12 सितंबर 2002, 12 सितंबर 2002 का जजमेंट है. उन्होंने कहा इस देश में, इस देश की एकता के लिए हर बच्चे को सब धर्मों के मूलभूत तत्वों को जानना चाहिए, जो समानताएं हैं उन्हें जानना चाहिए, और जहां जहां अंतर है उनका आदर करना सीखना चाहिए. मैं आज भी इस बात को तब से 2002 से लगातार कहता हूं, और जब तक मैं एक्टिव रहूंगा ये कहता रहूंगा कि इस देश के लिए आवश्यक है और हमारे व्यक्तित्व के विकास के लिए आवश्यक. हम अपने साथ जिन कक्षाओं में हम बैठते हैं, हमारी हर कक्षा मल्टी रिलीजियस क्लास होती है. हम इस देश में हर धर्म का, हर पंथ का, हर संप्रदाय का आदर करते हैं. मेरे देश में एक दूसरे को समझने के लिए ये बहुत आवश्यक है. और ये पांच मूल्य भी सबसे अधिक आवश्यक है. सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात बहुत हुई. गांधी जी का एक वाक्य है जो दुनिया भर में मशहूर हुआ है, जो आप लोगों ने भी कहीं कहीं पढ़ा होगा. नेचर है सफिशिएंट टू मीट द नीड्स ऑफ एवरीबॉडी. जो मैंने पहले कहा था कि हर आदमी को भूख से छुटकारा दिलाया जा सकता है. नेचर है सफिशिएंट टू मीट द नीड्स ऑफ एवरीबॉडी बट नॉट द ग्रीड ऑफ एनीबॉडी. एक आदमी का लालच हजारों लाखों लोगों की जिंदगी तबाह कर देता है. अफ्रीका के बहुत से देशों में ऐसा हुआ है और जगह हुआ है. ऐसा नहीं कि हमारे यहाँ नहीं हो रहा है, सब जगह होता है. किसी न किसी को उसका वो करना पड़ेगा. द लास्ट थिंग इज यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स. आपने सुना है, सभी ने सुना होगा. जानते कि नहीं जानते? पढ़ाए तो जाता होगा ना. यूनेस्को का एक डायरेक्शन है, यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स. उसके कहते हैं ह्यूमन राइट्स चार्टर. 1948 में मना था. 1947 के करीब एक गांधी जी के पास चिट्ठी आई. द डायरेक्टर जनरल ऑफ यूनेस्को रोट टू गांधी जी कि वी आर प्रिपेरिंग ए चार्टर ऑफ ग्लोबल ह्यूमन राइट्स, सो वी वुड लाइक योर कमेंट्स. गांधी गेव द कमेंट्स. इट्स अ वेरी स्मॉल लेटर एंड यू कैन ट्रेस इट आउट इवन इन दिस इंटरनेट. गांधी इज रिप्लाई टू जूलियन हक्सले हु वाज डायरेक्टर जनरल ऑफ यूनेस्को. गांधी रोट, इसको ध्यान से सुनिए. माई इलिटरेट बट वाइज मदर टोल्ड मी मच अर्ली इन माई लाइफ दैट इफ एवरी वन डज हिज ड्यूटी इफ एवरी वन डज हिज ड्यूटी एवरीबडी एल्स विल गेट हिज राइट्स. मेरी अनपढ़ किंतु समझदार माँ ने मुझे बहुत पहले सिखाया था कि यदि हर व्यक्ति अपना कर्तव्य करे तो किसी के अधिकारों का हनन होगा ही नहीं. अगर किसी के अधिकारों का हनन नहीं होगा तो दुनिया में शांति होगी, दुनिया में भाईचारा होगा, दुनिया में सदाचरण होगा, और ऐसी दुनिया ही बनाने की कोशिश करनी चाहिए. मुझे, मेरा मन था कि मैं थोड़ा उस पर मटेरियलिज्म पर बात करूं, लेकिन उसके अंत में जो मुझे कहना था वो ये था, साईं इतना दीजिए जिसमें कुटुंब समाए, मैं भी भूखा ना रहूं, साधन भूखा जाए. आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद.